लखनऊ चिड़ियाघर प्रशासन की बड़ी लापरवाही। आपको बता दें कि चिड़ियाघर की व्यवस्थाओं पर एक बार फिर उठे सवाल। बाड़े में मादा जेब्रा की हुई मौत, इजराइल से लाए गए जेब्रा के रखरखाव पर उठे सवाल। लगातार चिड़ियाघर प्रशासन की लापरवाही से जानवरों की मौत हो रही है, नहीं उठा रहे डायरेक्टर से लेकर डॉक्टर। चिड़ियाघर प्रशासन ने तुरंत प्रेस नोट जारी कर दी थी सफाई। आपको बता दें कि बाड़े से टकराकर मौत का बताया जा रहा था कारण।